ट्रेन ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों के लिए खास सुविधा। उंगली से दाहिनी ओर इशारा। अब स्टेशन पर मिलेंगे रिटायरिंग रूम। उंगली से दाहिनी ओर इशारा। एसी, नॉन एसी कमरे और डॉर्मेट्री उपलब्ध। उंगली से दाहिनी ओर इशारा। कुछ घंटों से लेकर 48 घंटे तक रुकने की सुविधा। सीट लंबा इंतजार। स्लीपिंग। अब स्टेशन पर ही आराम से करे रेस्ट। राउंड पुशपिन सुविधा। प्लेटफॉर्म के पास सेल फोन विद एरो बुकिंग। IRCTC ऐप, वेबसाइट, काउंटर। वार्निंग साइन नोट, कन्फर्म या RAC